हेलो दोस्तों, एक राक्षस कार्टून का भेष बनाकर बॉर्डर पार करना चाहता था और मुझे लगता है यही यही वो राक्षस है। लेकिन देखने से पहले बेटा, मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी परीक्षा में पास होना चाहता है मैं पास कर दूंगी, लेकिन मेरा भी एक काम करना होगा तुम्हें। इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और 5 सच्चे दोस्तों को शेयर करना होगा। और मेरे बेटे जाते जाते कमेंट में सरस्वती। जी हाँ, यही है वो राक्षस। और राक्षस का तो कचुम्बर बन गया।